गाइस, वेलकम बैक टू माय व्लॉग। तो आज मैं आपको लाया हूँ हॉट व्हील्स की नई गाड़ियाँ। तो चलो आपको नई गाड़ियाँ दिखाते हैं। कितनी गाड़ियाँ लाया हूँ मैं। ऑफिस को ट्रैक पे हम चला के दिखाएंगे। पहले नंबर पे है ये थार, पता नहीं क्या है ये, और दूसरे नंबर पे है ये, और तीसरे नंबर पे है ये वाली गाड़ी बैटमैन की, और चौथे नंबर पे है ये हल्को वाली गाड़ी, और पांचवें नंबर पे है ये बैटमैन का लोगो, और छठवें नंबर पे है ये वाली गाड़ी पुलिस की, और सातवें नंबर पे है पुलिस की गाड़ी। आठवें नंबर पे है ये हमारे पास पूरी 7 गाड़ी और एक लोगो है। तो चलो इस लोगो को रख देते हैं उसकी जगह पे, और अब इन गाड़ियों को चलाते हैं हम। चलो गाइस, इनको चलाते हैं। सबसे पहले कौन सी गाड़ी चलाए दोस्तों? पैंथर और ये वाली, ये सबसे ज्यादा हिंदी है। ओए, ये इनका तो ये निकल गया रोकने का। कोई बात नहीं, ये बाद में लगा लेंगे। ये चलो मेरी गाड़ियां, अरे अरे तो गाइस, ये थी 2 गाड़ियां हो गई, और 2 गाड़ियां आने वाली हैं नई वाली। 2 ये हो गई, पहली बग्गी रोक ली। तो दोस्तों आप 30 नंबर पे जाएंगी ये दोनों गाड़ी। चलो अब चलो, ये गाड़ी तक फिर आ गई। यही सबसे ज्यादा रुकती है रास्ते पर, देखो रोड पे रुक गई। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। प्लीज लाइक, सब्सक्राइब, शेयर एंड कमेंट। बाय बाय।